दोस्तों आज पूरा नवा नवेली ट्रक चलाने मिल जाता है। राम राम दोस्तों, स्वागत है मेरे उबड़ खाबड़ जिंदगी में। तो सबसे पहले आ जाते हैं पेट्रोल भरवाने के लिए, फिर आते हैं पाइप लेने के लिए, फिर नवा नवेली ट्रक लेके जाने लगता हूँ खदान और यहाँ पर मिट्टी लोडिंग करवाने लगते हैं। और हम लोग को मिट्टी थाना में गिराना था। एक ट्रिप गिराने के बाद दूसरा ट्रिप लोडिंग के लिए लगवा देते हैं। तो अभी मैं जा रहा हूँ सोने के लिए, क्योंकि आगे का गाड़ी का टायर पंचर हो गया है। इसके कारण से मुझे बहुत ज़्यादा भूख लगती है, हालत ख़राब हो चुकी है। दूसरा ट्रिप खाली करने के बाद रात के 2:30 बजे बोल्डर लोडिंग होने लगता है। मैं एक चीज दिखा रहा हूँ, देखिए ये है मेरा उस्ताद। और हम ऊपर चढ़ के नहीं देखते हैं, उस्ताद को खुद चढ़ना पड़ता है। सामने में ही खाली करके अपना ड्यूटी करते हैं समाप्त। वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना।